अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू बर्ड्स हाउस। एक बार फिर से प्यारे प्यारे परिंदों के साथ मैं मौजूद हूँ रावलपिंडी कॉलेज रोड बर्ड्स मार्केट में। और आज हम विजिट करेंगे वासी बर्ड शॉप का। देखेंगे कि इनके पास कौन कौन से बर्ड्स मौजूद हैं और ये उनकी क्या क्या डिमांड कर रहे हैं। तो चलें टाइम जाए के बगैर आगे बढ़ते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अजान भाई। अस्सलाम, क्या हाल है आपका? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। अजान भाई आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अजान भाई माशाल्लाह व्यूअर्स के लिए तो आज आप बहुत ज्यादा माल लेके आए हो। अल्हम्दुलिल्लाह, दोबारा बेड पड़े हैं, क्वांटिटी में ये हैं, आपको दिखाते हैं। ठीक है, ये अजान भाई कॉकटेल है। सबसे पहले ग्रे का बड़ा ब्रीडर जोड़ा आपके वर्ड को 250 रुपये का मिलेगा। ठीक है। कॉमन का आपके वर्ड को 35 रुपये का, और वाइट तीनों का आपको 45 रुपये का बड़ा ब्रीडर जोड़ा मिलेगा। ब्रीडर जोड़ा 4500 का मिल जाएगा। और और ये लगभग पड़ा हुआ है 2000 रुपये का ब्रीडर जोड़ा। ठीक है। आप क्या कर सकते हैं, एग्जीबिशन पड़ा है 2500 का पेयर, और ये सिंपल भैया है येलो में आपको 700 रुपये का बड़ा जोड़ा। ठीक है। डब पड़ी हुई है 800 रुपये का बड़ा ब्रीडर जोड़ा। ब्रीडर जोड़ा और और इसके साथ बजेस पड़े हैं 700 रुपये का ब्रीडर जोड़ा। इसमें ये तो फ्लावर वाला भी पड़ा दो हुआ का है। पीस पड़ा हुआ है 1000 रुपये का मेल मिलेगा आपको। ठीक हो गया। और ये अजान भाई ग्रे जावा पड़ी है, बड़े पट्टे मिक्स पड़े हैं। बड़ा जोड़ा आपकी वर्ष को 2000 रुपये का, और पट्टों का 1500 रुपये का पेयर मिलेगा। ठीक है। और ये अजान भाई बता, ये फिंचिस पड़ी हैं 600 रुपये का बड़ा ब्रीडर पेयर। 600 का ब्रीडर से। साथ ही बेंगलाइज पड़ी हैं 700 रुपये का बड़ा ब्रीडर पेयर मिलेगा। और ये कलर लवबर्ड पड़े हैं माशाल्लाह, काफी वैरायटी आज आपके पास मौजूद है। ये सारे कलर लव बर्ड है। इसमें कॉमन लेटिनो आपकी वर्ष को 2500 का मिल जाएगा। ब्लू ग्रीन फिशर 1200, ब्लू फिशर 1500, और ब्लैक मूव पड़ा हुआ है 2000 रुपये का ब्रीडर जोड़ा मिल जाएगा। ग्रीन अपलाइन भी पड़ा है, वो भी 2000 रुपये का दे देंगे। ठीक हो गया, ये तो ऑफर वाली बात हो गई। ऑफर ही ऑफर है। ठीक है, ये भी कुछ कलर लवबर्ड है। पड़े हैं, ये भी ठीक है, इनकी भी वही प्राइस है, इसमें भी वही पीसेस पड़े हुए हैं। सेम पीस। ठीक हो गया। और यहाँ भी ये कुछ ये भी तीनों का पीस पड़ा 1000 रुपये का। क्रिमिनों का ये पीस पड़ा है रोजी कोली का 1200 रुपये का। बाकी ग्रीन अपलाइन 1000 और ब्लैक मूव भी 1000 रुपये का पीस मिलेगा। ये ग्रीन फिशर और पेस्टल पड़ा है। ग्रीन फिशर 1200 का पेयर, पेस्टल का 800 रुपये का दाना मिलेगा। ठीक हो गया। अजान भी ये कोई आज नई चीज मुझे नजर आ रही है, ये क्या है? भाई कनेरी है, रशियन कनेरी है, कंफर्म सिंगिंग के साथ 3 पेयर मेरे पास आए हैं। ब्रीडर पेयर ब्रीड करके आए हैं। ठीक है। इसका मार्केट रेट 15 से 16 हज़ार रुपये रशियन कनेरी का, लेकिन आपके आने वाले व्यूअर्स को इंशाल्लाह फाइनल 12 हज़ार रुपये कर देंगे। ठीक हो गया। और साथ एक ये लगभग का पेयर पड़ा हुआ है हाई फैक्टर में। ये आपकी व्यूअर्स को 2000 रुपये का ब्रीडर जोड़ा मिल जाएगा। अल्बाइनो रेडी पड़ा हुआ है, ये आप व्यूअर्स को 6000 रुपये का पेयर दे देंगे। ये भी रेडी का 6000 रुपये का ब्रीडर पेयर सेल लगा दिया, ये भी 6000 रुपये का। ठीक हो गया। और ये कुछ पट्टे पड़े हुए हैं। अल्बाइनो स्प्लिट पड़े हैं ब्लैक आई। ठीक है। एक स्प्लिट है, यहाँ पे उसको 2200 रुपये का फाइनल जोड़ा दे देंगे। 2200 का जोड़ा। 2200 का जोड़ा व्यूअर ये तो ऑफर लग गया, 2200 का जोड़ा और 2200 का जोड़ा। 1100 का पीस है और 2200 का जोड़ा है। अजान भाई ऑफर दे रहे हैं 1100 का पीस 2200 का जोड़ा। सिर्फ आपके व्यूअर्स के लिए ऑफर। ये फार ब्लू ऑफलाइन और ब्लू यूविंग ऑफलाइन स्प्लिट पेल फेलो कंफर्म पड़े हैं। इसका मार्केट रेट 8 से 10 हज़ार रुपये स्प्लिट पेल फेलो का। आपके आने वाले व्यूअर्स को 6000 का फाइनल ब्रीडर पेयर में 6000 का फाइनल ब्रीडर पेयर। और ये दान भाई ब्लू ऑफलाइन पड़ा हुआ है, और साथ फार ब्लू पेस्टलिनो पड़ा हुआ है। आपके व्यूअर्स को फार ब्लू पेस्टलिनो का पेयर 3500 का, ब्लू ऑफलाइन का 6000 रुपये का फाइनल पेयर मिल जाएगा। ठीक है, ये कौन सा पेयर पड़ा हुआ है? ये वायलेट फिशरी और साथ फार ब्लू ऑफलाइन तीनों पड़ा हुआ है। आपके व्यूअर्स को 2500 का फाइनल पेयर मिल जाएगा। ठीक है। और ये ऊपर एक बड़ा प्यारा पीस मुझे पेयर नजर आ रहा है। ब्लू यूविंग ऑफलाइन स्प्लिट पेल फेलो पड़ा 6000 रेट है। 6000। और एक ये पीस पड़ा हुआ ये है। भी पड़ा हुआ ब्लैक यूविंग ऑफलाइन 3000 रुपये का दाना मिल जाएगा। कंफर्म स्प्लिट पेल फेलो। ठीक है, ये मेल है फीमेल है? ये कंफर्म नहीं है, लेकिन चेक कर लेंगे, जो आएगा जिसमें लेनी होगी इंशाल्लाह कर देंगे। ठीक हो गया। और एक ये पेयर अल्बाइनो रेड A2 क्रिमिनो का पेयर पड़ा हुआ है। ये आपके व्यूअर्स को 6500 रुपये का फाइनल जोड़ा मिल जाएगा। 5 मंथ एज है इनकी। ठीक हो गया। ऑफलाइन स्प्लिट पेल फेलो पड़ा हुआ है, 6000 रुपये का पेयर मिल जाएगा। जी तो व्यूअर्स ये थे हमारे प्यारे प्यारे परिंदे। अजान भाई से इनका नंबर लेते हैं ताकि आपको राब्ता करने में आसानी हो। जी अजान भाई। मेरा नंबर 0318156300 और लोकेशन मेरी रावलपिंडी कॉलेज रोड बर्ड शॉप मार्केट है, बिल्कुल सेंटर में वासी बर्ड शॉप के नाम से हमारी दुकान है। जी तो व्यूअर्स ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।